अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हाँ तुम्हारा होस्ट नसरुल्लाह। तुसा देखने पे सारा यूट्यूब ते फेसबुक पेज रेहान शफी 99 नाज़रीन कराम। आज तक है गड्डी गोली खालियाँ जेरी कि डावीर गड्डी है। इतने बारे उस्ताद और सारा मौजूद देना को इन्होंने बारे जरा इसको ना को मालूमात करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। उस्ताद के हाल चाल ठीक हो? दुआ शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा केरी जान है वो? अता ईसा खैल ना कह रहा है तुम्हारा? मोहम्मद यूसुफ। अच्छा मोहम्मद यूसुफ ते तुसा माशाल्लाह अतौले खान इस खैरी भी ना पे जो फोटो लाई थे बुलावड़ा थारा बनवा के इतनी क्या वजह है? ये बात एक शौकिया तौर है। अच्छा शौक है। अच्छा अपने इलाके की एक पहचान है। अच्छा जी ते गाने शाने तौले खान ने सुनने रहने हो? बिल्कुल सुनने हैं जी। अच्छा बात तौला खान कह ले तोरे नाल लंघ होवे तोर खलार के मतलब है क्या ले खैर कीता के कोना? नहीं जी। अच्छा फिर वो किथे मिल वने मुलाकात थी वेंदी है। अच्छा इवें कोना भाई यानी कि स्पेशल तोरे कोल नहीं है? नहीं स्पेशल को नहीं रुका। अच्छा तकरीबन बाको देखे तो रुक वेंदा है। अच्छा लेकिन इन्हें को नहीं जी भाई हर वक्त कोई गाना शाना याद की थी ते तौले खान? नहीं जी। अच्छा गाना याद को नहीं। नहीं आना नहीं। अच्छा वेने किदे पे हो खैर नाल? ये ऑटो को वेने पे जी। अच्छा ऑटो वेने पे हो टायर शहर लाजमी गए रास्ते ते पंचर थी ना होदी? बिल्कुल। वो बात तुसा के करने हो? वो खुले ना जी जैक शेक ला देता थे खोल के तार रूटीन दिन है था। अच्छा आप खोल के ने हो आजकल तो मशीन सिस्टम है तो लोग तो टायर पंचर थी के लोग ते बारिश आ रही है हर शे कोलू है। अच्छा अल्लाह रा शुक्र है बार खोल के ना इतनी हिम्मत है। अच्छा ये ते पुलिस वाली तंग करने हो तुम? बिल्कुल बहुत तंग करे न पुलिस वो वाले। कहीं तंग करने वो भाई कहने माली निजाम हक काओ दी ठीक होन हर शे ठीक होन बाती बेवजह ना अच्छा पैसे गिनथोन चलान करे थोन इतू चलान थे अगुवात चलान करे थोन। अच्छा जी हाँ। ते 24 गाना एक चलान होना या बार बार ही करना है? बार बार करे रहने। तकरीबन कितना चलान करने ज्यादा से ज्यादा? तकरीबन दूसरा तो थी वे। अच्छा जी हाँ। तो इस बार तुसा क्या सो यानी कि अगर तुम्हारे को लाइसेंस वगैरह है ड्राइवरी ना? जी हाँ शुक्र है अल्लाह ता। अच्छा गाड़ी ने कागज क्लियर है? कागज क्लियर है। बात तो यार हक नहीं बनना बात क्यों तो कोई चलान कर छोड़ा? बात हुकूमत है। अच्छा हाँ कहले ओवरलोडिंग दा चलान अच्छा। भाई ओवरलोडिंग लड़ी होते हो ओवरलोडिंग ना होती तई बाती रोक गन थोन। अच्छा हुन कहीं तुम्हारी गाड़ी लड़ी खली है तो ये क्या मतलब है लोडिंग के पास लड़ी हुई या ओवरलोडिंग है? नहीं ओवरलोडिंग है जी। अच्छा ओवरलोडिंग है जी हाँ। इसे ना तो चलान लाजमी गाली थी सी? जी हाँ बिल्कुल। हाँ? बिल्कुल थी ठीक हो गया ता ओवरलोडिंग न लड़ा था बार कुछ बनती नहीं आजकल मजदूरी बनती ओवरलोडिंग ते। अच्छा जी हाँ। ठीक है तो उस्ताद ने आखना है कि यानी कि भाई ओवरलोडिंग न करा तो कुछ बननी नहीं ओवरलोडिंग करने तो पुलिस वाले से कहने इन यार गाले ना क्योंकि डीजल ही बहुत महंगा है। डीजल ही बहुत महंगा है 122 रुपये लीटर है। अच्छा ये तू गड्डी दे वाल के आनी मथे गड्डी 18-20 हज़ार रुपया लाभ के आने है। अच्छा उत्ते रूह बंदियाँ इन्हों दी तनख्वाहियाँ ही हैं ठीक मोबाइल खर्चे ही है टायर ही हैं गड्डी दे। अच्छा ये आपने यानी कि तुम्हारे बहुत सारे मसाइल बारे तो गवर्नमेंट को क्या आना चाहते हो? अदा भाई गवर्नमेंट को यह अस पैगाम दे सकते हैं कि भाई टायरा ने कोई निज़ाम सीधा करो सस्ते करो। अच्छा डीजल बहुत महंगा है। अच्छा इस डीजल ते निज़ाम नहीं चल सकता। एक ड्राइवर कहना तनख्वाह तो बताता है ठीक है तो उस तनख्वाह घर का गुजारा मुश्किल चल रहा है। हाँ तो नादरीन नहीं कि तुम सुनने पे असा ड्राइवर भाई ने तो को यानी कि जेरे विच इन मसले मसाइल वो भी तो को दिखा लेना और गड्डी भी तो को दिख लेने पे बड़ी ज़बरदस्त गड्डी बनी हुई है माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त तरीके नाल बड़ी सजावट बनी हुई है यानी कि डाविलुर गड्डी है ते पिछो तौले खान यादी ना इना फोटो भी लाया है क्योंकि इलाके ने बंदे ने अपने इलाके ना यानी कि एक शख्सियत है तो उसने ना फोटो लाया गड्डी तो सामने देखने पे बड़ी बेहतरीन और अच्छी गड्डी बनी हुई लेकिन मसला है कि आजकल डीजल बहुत महंगा है तो ओवरलोडिंग करने ओवरलोडिंग नहीं करने तो कुछ बचनी नहीं ओवरलोडिंग करने तो लाजमी गल टायर ही पड़ी ने तो उस तो बाद यानी कि ना को ट्रैफिक ने चलान थी ना तो बाहर अस क्या सकने नादरीन तुम आप ही दसाओ भाई रहने से मसला सारे को यानी कि हल नहीं थी ना पाया।